अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, सुनाएं क्या हाल है। आज आपके पास एक नई वीडियो लेके हाजिर। तो आज हम आपको जी न्यू यूज़र के लिए मैगज़ीन लोड करने का तरीका बताएंगे। ये हमारे पास 7 छरें, ये 7 छरों वाली मैगज़ीन है जी, हम आपको बताएंगे। तो ये कैमरे से थोड़ा नज़दीक कर लें जी। ये मैगज़ीन है बिल्कुल खाली है, देखें। आपने क्या करना है दोस्तों, ये सामने मतलब ये है कि मैग्नेट लगा हुआ है, तो इसको पकड़ के ऊपर ले जाना है, पूरी मैगज़ीन घूम जाएगी, ठीक है। लेके इधर एंड पे लेकर आना है। इधर से आप देखेंगे तो इधर से आपको सुराख नजर आएगा। इधर आपने एक ये सीधा छरा इधर से लेकर जाना है, ठीक है। तो ये अंदर चला गया, अब छोड़ देना आपने, ये लॉक हो गई। अब आहिस्ता आहिस्ता आपने हर बारी बारी आपने ये डालना है छरा, ठीक है। हम इसको फुल कर लेते हैं, एक एक छरा डालते हैं सीधे रुख में। ये डलता गया, ठीक है। तो कुछ छरे फंस जाते हैं तो ऊपर से उन्हें प्रेस कर दें तो सेट हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये फुल हो रही है आहिस्ता आहिस्ता। ये हो गई जी, ये भी लग गया। ये छरे जो है बिल्कुल इनका ईरानी छरा है ना, साइज बराबर नहीं है, तो थोड़ा सा ऊपर से दबाव देना पड़ता है। तो ये जी आप देख सकते हैं ये पूरी मैगज़ीन फुल हो गई है। तो वापस उसी छरे के ऊपर आ गई, बिल्कुल फुल मैगज़ीन हो गई। ये सारे छरे फिल हो गए हैं, ठीक है। ये इधर से ऐसे डाला है। तो ये आपकी एक थोड़ी सी वीडियो थी जी, हमारी हौसला अफजाई के लिए। सब्सक्राइब कर दें, व्यू कर दें, अच्छी लगी वीडियो कमेंट्स और अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, ठीक है, शेयर करें। तो मेहरबानी, मिलते हैं एक अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।